श्रीकाल जी, मैं मनीषा स्वागत करती हूँ तुहाडे सारयां दा अज्ज प्रोग्राम टका टक दे विच। उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक हो ते जी शो दा आनंद माणन दे लई रेडी शेडी हो गए हो। अज्ज गल्लां थोड़ियां जिहियां नहीं बहुत ज़्यादा खास होण वालियां ने, क्योंकि एक छोटा जिहा कुछ कि शब्दां दा टंग ट्विस्टर है। फौजी ने कौली विच चौल पा के पौड़ी ते बह के खाधे। फौजी ने कौली ते चौल पा के पौड़ी ते बह के फौजी ने कटोरे चावल। सो जिवें मैं तुहानूं कहा सी कि आपां टाइम जमा नहीं वेस्ट करना, गल्लां बातां करनियां ने। सो जी तिन गभरू जवान सानूं मिल चुके ने, लेक ते आ जाओ जी, उहनां नाल गल्लां बातां करदे। पहलां पुछदे उहनां दे नाम ते की करदे ने। हैलो सर जी, की नाम है तुहाडा? राजवीर। राजवीर। रामकेश। राम मुकेश। रामकेश। रामकेश। शर्मा राकेश मैम। शर्मा राकेश। अच्छा, राकेश शर्मा तां सुणिया सी, शर्मा राकेश मैं पहली बार सुणिया। किहने रख्या तुहाडा नाम? वैसे नाम राकेश शर्मा ही है, मैं शर्मा पहले लगाता मैम। इदां क्यों? अपनी मस्ती के लिए। किसी ने किया था नहीं कि इदा नाम लगाओ कि पक्का सोच लो? चलो जी कोई गल नहीं। अच्छा, चंडीगढ़ दी रहने वाले हो? हरियाणा दी। हाँ जी, चंडीगढ़ हो गए 10-12 साल हो गए रहिंदे ने। ओके। हाँ जी ठीक है जी। ते तुहानू पेड़ पौधिया ने प्यार हैगा? हाँ जी बड़ा, बहुत प्यार। ताइयो अज लेके आए हैं। पेड़ पौधे बड़े लाए हैं। अच्छा, मनी प्लांट लगा करे? मनी प्लांट तो नहीं है, घर वैसे जैसे पिपल हो गया, बरगद हो गया, और बड़ी सफेदा वगैरह सारे पेड़ लाए हुए हैं घर उत्थे गांव च। ओके ठीक है जी। ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਲੱਗਿਆ ਮਨੀ ਪਲਾਂਟ? ਨਹੀਂ ਮੈਮ ਸੌਰੀ। ਨਹੀਂ। ਅੱਛਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਰ? ਹਾਂਜੀ ਲੱਗਿਆ। ਲੱਗਿਆ ਜੀ। ਕਿਉਂ ਲਾਇਆ ਹੈ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਮਨੀ ਪਲਾਂਟ? ਵੈਸੇ ਉਹ ਘਰ ਕੇ ਲਈ ਬੜੀਆ ਹੈ। ਬੜੀਆ? ਹਾਂਜੀ, ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਬੜਤੀ ਹੈ, ਵੈਸੇ ਹੀ ਅੱਛਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਜੀ ਸੁਣੀ ਸੀ ਕਿ ਮਨੀ ਪਲਾਂਟ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਲੱਗਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵੀ ਲੱਗਾ ਸੀ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ। ਚਲੋ ਹੁਣ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਕਾਰਾ ਕਰਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਵੀ ਮਨੀ ਪਲਾਂਟ ਅਗਰ ਘਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਊਗਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਮਨੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਪੈਸੇ ਆਉਂਦੇ ਨਹੀਂ। ਬਟ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਸੁਣਿਆ ਸੀ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਘਰਦਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ 'ਤੇ ਯਕੀਨ ਵੀ ਕਰ ਲਿਆ, ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਝੂਠੇ ਸੀ ਮਤਲਬ? ਵੈਸੇ ਉਹ ਤਾਂ ਕਿਸਮਤ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਪਰ ਮਨੀ ਪਲਾਂਟ ਸੇ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਲਗਾਤੇ ਹੈ, ਪਰ ਪੈਸੇ ਪੂਸੇ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ। ਮਨੀ ਪਲਾਂਟ ਐਸਾ ਹੈ, ਤੋ ਆਪਕੇ ਘਰ ਕੀ ਸ਼ੋਭਾ ਬੜਾਏਗਾ, ਸੁੰਦਰ ਲੱਗੇਗਾ, ਦੇਖ ਰੇਖ ਹੋਏਗੀ ਪੇੜ ਪੌਦੇ ਕੀ, ਫੁੱਲੋਂ ਸੇ ਬੜਾ ਐਨ ਵੋ ਰਹੇਗਾ, ਬੱਚੇ ਹੋਏਗੇ ਘਰ ਪੇ, ਦੇਖੇਗੇ ਪੇੜ ਪੌਦੇ ਫੁੱਲ, ਉਨਕੋ ਵੀ ਮਤਲਬ ਮਨ ਐਸਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਹਾਂ ਬੜਾ ਸੁੰਦਰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਵੋ ਵੀ ਇਸ ਬਾਤ ਮੇਂ ਬੜਾ ਵੋ ਕਰੇਂਗੇ ਕਿ ਹਾਂ ਪੇੜ ਪੌਦੇ ਲਗਾਉਣੇ ਚਾਹੀਏ, ਫੁੱਲ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪੇੜ ਪੌਦੇ, ਸੁੰਦਰਤਾ ਵੱਧਦੀ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ, ਮਨੀ ਪਲਾਂਟ ਨਾਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਬਾਕੀ ਵੀ ਬਹੁਤ ਨੇ ਪੇੜ ਪੌਦੇ, ਉਹ ਵੀ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਹਾਂ, ਉਹ ਵੀ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਅਤੇ ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਬੁੱਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿੱਦਿਆ ਪੜ੍ਹਾਈ ਰੱਖਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਹੈ ਨਾ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਦਿਆ ਪੜ੍ਹਾਈ ਆਉਂਦੀ ਸੀ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਮੈਮ ਉਹ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਉੱਪਰ ਡਿਪੈਂਡ ਆ, ਅਗਰ ਬੰਦਾ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰੇਗਾ ਤਾਂ 6 ਤੋਂ ਵਿੱਦਿਆ ਵੀ ਅੱਛੀ ਮਿਲੇਗੀ ਉਸਨੂੰ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਸਾਡੀ ਮਿਹਨਤ 'ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਆ, ਹੈ ਨਾ? ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਵਿੱਦਿਆ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦਾ ਉਹ ਪੌਦਾ ਰੱਖਣ ਦੇ ਨਾਲ ਬੁੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਨਾ ਪੜ੍ਹੀਏ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪਾਸ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ? ਮੈਮ ਇੱਕ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹਰ ਬੰਦੇ ਪਾਸ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਥੀ ਨਹੀਂ। ਹਾਂ ਠੀਕ, ਵਿੱਦਿਆ ਪੜ੍ਹਾਈ? ਹਾਂਜੀ। ਅਰੇ ਵਿੱਦਿਆ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦਾ ਪੇੜ ਲੱਗ ਮੇਰੀ ਵਾਰ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਮ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਪਾਸ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਥਾ ਉਹ, ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਕਲਾਸ ਮੇਂ ਅਗਰ 50 ਬੰਦੇ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕਰੀਬ 20 ਬੰਦੇ ਪਾਸ ਮਿਲੇਗੀ ਆਪਕੋ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਪਾਸ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗੀ ਉਹ। ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਐਗਰੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ 'ਤੇ, ਬਟ ਸਾਡੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ 50 ਬੰਦੇ ਸੀਗੇ ਨਾ, 50 ਕੁੜੀਆਂ ਸੀ ਤਾਂ 40 ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਬੁੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿੱਦਿਆ ਪੜ੍ਹਾਈ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਕਿ ਵੀ ਬਿਨਾਂ ਪੜ੍ਹੇ ਵੀ ਪਾਸ ਹੋ ਜਾਂਗੇ? ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਪੱਤਾ ਸਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਪੰਖ, ਹਾਂਜੀ, ਉਸ ਮੇਂ ਕਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਬੰਦਾ ਜੋ ਮਿਹਨਤ ਕਰੇਗਾ ਬੱਚਾ ਵੋ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਸੇ ਸਫਲ ਹੋਏਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਇੱਕ ਮਾਇੰਡ ਮੇਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਇਹ ਹੈ ਬੁੱਕ ਮੇਂ, ਉਸਮੇਂ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਉਸਕੇ ਮਾਇੰਡ ਮੇਂ ਇਹ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਹਾਂ ਬਈ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੂੰ ਔਰ ਮਤਲਬ ਸਫਲ ਹੋਊਂ। ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆਉਂਦੇ ਹੋਣੇ ਕਿ ਅਗਰ ਬੱਚਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦਾ ਤਾਂ ਇਹ ਆਪਣੀ ਬੁੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਲਵੇ, ਹੈ ਨਾ? ਸ਼ਾਇਦ ਕਿ ਉਹ ਬੱਚੇ ਦੇ ਮਾਇੰਡ ਮੇਂ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਐਸੇ ਕਿ ਹਾਂ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਦੂਸਰੇ ਨੇ ਮੈਂ ਵੀ ਰੱਖੂੰ ਇਸਕੋ, ਮੈਂ ਵੀ ਰੱਖੂੰ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਦੇਖੋ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦਾ ਆਪਣਾ ਹੀ ਰੀਜ਼ਨ ਹੈ, ਪੜ੍ਹਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਵੋ ਇਸ ਲਈ ਰੱਖਤੇ ਹੈ ਕਿ ਚਲੋ ਮਾਇੰਡ ਸੈੱਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। वैसे पढ़ाई करने से आते हैं, जिसकी किताब में वो नहीं होता वही बल्कि अच्छा पढ़ता है। अच्छा ठीक है जी, इन्हों का सोचना मैं लगता सही भी है। अच्छा सर, तुहाडे घर विच सारे लंबे लंबे आ या तुसी तुहाडी हाइट लंबी है जी? हाँ जी। कई कहते नहीं जब स्कूल दे विच कॉलेज दे विच जाते सी कहते यार तू कुड़ा लंबा है? नहीं नहीं, बल्कि लंबे तो पसंद आते हैं। मैं की कहां फिर, मैं तो दूर दूर तक। चलो
चलो जी कोई गल नहीं जी, इसका लंबे होने का फायदा इसको है या नहीं है उसका पता नहीं, हमें जरूर था मैं इसका क्लास फेलो हूँ। हाँ? हमें ये था कि जैसे दो चार बंदे है और है कोई ग्रुप है। हाँ? वो और हम अकेले हैं। हाँ? मेरे साथ ये हो बस। किसी और की लोड़ नहीं है ना, लड़ाई हो झगड़े में वो जो भी हो कुछ भी हो मेरे साथ। हाँ राजवीर है। हाँ? लंबा है, इस करके मुझे ये था कि हाँ मेरे साथ राजवीर है। हाँ? तो जिस मर्जी के साथ लड़ाई हो, जो झगड़ा हो, जो कोई बात हो, जो ये सुलट लेता था। अच्छा नहीं तुसी पता की कहने, जो लड़के हो जाते होने ना, तेरे को चार पांच मुंडे ना, मेरे को राजवीर है, ऐसा कहते होते थे। बस ये होता था कि हाँ चलो राजवीर है साथ में। हाँ? बस ठीक है। अच्छा तुसी भी क्लासमेट हो ना, या होने मिले? ये थोड़ी एज लगते हो, तुसी यंग लगते हो ना। ये थोड़े आई मीन कि मिले थोन, ये रिश्तेदारी च ही पैंदा है। असी इतने आए थे 2010 में, हाई कोर्ट ज्वाइन किया असी। ओके। ये भी तीन चार साल बाद इतने ही आ गया थी सर्कल च। ठीक है जी। अच्छा काम की कर दे, हाई कोर्ट दा नाम लिया? हाई कोर्ट दे क्लर्क। हां जी क्लर्क। तुसी भी? नहीं मैं सोलर दा काम करदा। सोलर दा। ओके एंड तुसी? हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट वाले बंदे ने गल हो रही है, बड़े लेवल की गल हो रही है हूँ। अच्छा जी मैंने माड़ा मोटा कभी काम पिया, हेल्प कर दोगे फिर? हाँ जी बिल्कुल करेंगे। ठीक है जी। हाँ जी हाँ जी। मतलब कि लीगली? नहीं नहीं बिल्कुल जी, लीगल काम तो करना ही कहना, मैं कहना किसी ने कुट के आना, आ कुटने का मैं इधर आ। नहीं लीगल करेंगे आपकी हेल्प, चाहे आप छलांग मार के देख लो, निकाल देंगे बाहर। पता लगे कि बाद मेरी लाश ही बाहर आई है, मैंने तैरना नहीं आता। कोई दिक्कत नहीं, लंबे लंबे वैसे उठा लेंगे। पता कितनी डूंगी है लेक। अच्छा तुसी घट बोल रहे हो या फिलहाल कैमरे के सामने घट बोल रहे हो? नहीं वैसे आवाज ही ऐसी मेरी आवाज। नहीं आवाज ही नहीं गल की, मैं घट बोलन की गल की, आवाज तुम्हारी बहुत प्यारी है सर। बस ऐसी है बस। ਤਾਨੂੰ ਵੈਸੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ, ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੇ ਕੋਈ ਕੁਝ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਡਿਫਰੈਂਟ ਆ ਜਾਂ ਸਮਥਿੰਗ? ਕਈ ਵਾਰ। ਹਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਹੋ? ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਐਸੀ ਹੈ। ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ? ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਪਤਾ ਕਿਵੇਂ ਦੀ, ਡਰਾਵਣੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸਰ, ਹੈ ਨਾ? ਇੱਦਾਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਕਿ ਡਰਾਵਣੀ? ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਡਰਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਈਜ਼ੀਲੀ ਤੁਸੀਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਡਰਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਹੈ ਨਾ? ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਰਾਇਆ ਕਦੀ? ਨਹੀਂ ਆਪ ਟਰਾਈ ਕਰ ਲਿਓ ਇੱਕ ਵਾਰ। ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਡਰਾਉਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਛਲਾਂਗ ਮਰਵਾਉਣੀ, ਹੈ ਨਾ? ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਘਾਟਾ ਪਾਉਣਾ ਆ। साथ में रहते हैं ना। हाँ। कोई नया बंदा आएगा वही डरेगा ना। तो जिन्हों मर्जी कह दो तुसी साडे चैनल नूं घट्ट के पाणा। अच्छा ठीक है जी। सो तुसी एंजॉय कर लियो अपनी अपनी लाइफ जी। हाँ जी बिल्कुल पूरी। हाँ जी हाँ ठीक है जी। टाइम मिल जाता मतलब कि है ना अपने। हाँ, लिए ठीक है जी। अच्छा तो मेरा अगला सवाल एक होर है तुहानूं, ठीक है जी? एक छोटा जिहा टंग ट्विस्टर है, वो तुसी पांच बार बोलना, ठीक है जी? मैं तुहानूं बोल के दस दी हां, ठीक है जी? फौजी ने कौली विच चौल पा के पौड़ी ते बह के खाधे, ठीक। मैं एक बार होर बोल देनी हूँ, तुसी अपने अपने तक ही सीमित रखियो, बोलना नहीं उची, सो दैट तुसी ईजीली बोल पाओ। फौजी ने कौली विच चौल पा के एवं ईजीली खाधे, पौड़ी ते बह के खाधे आ, ईजीली नहीं खाधे, पौड़ी ते बह के खाधे उन्हें। हुण तुहाडे दिनां चों पहला कौन बोलूगा मैनूं दस दो, मैं उहदे कोल माइक लैके जाऊँगी। सर बोलणगे, ठीक है जी, लंबे ने ना सर। सो चल फौजी ने कॉलेज से चोर पा के पौड़ी ते बैठ के खाया। हाँ, पांच बार बोलना, थोड़ा जल्दी बोलना, स्लो नहीं बोलना, ठीक है जी? फौजी ने कॉलेज से चोर पा के पौड़ी ते बैठ के खाया। फौजी ने कॉलेज से चोर पा के कॉलेज चोर पा के पौड़ी ते बैठ के खाया। फौजी ने कॉलेज से चोर पा के पौड़ी ते बैठ के खाया। फौजी ने कॉलेज से चौल पा के पौड़ी दे बैके खाया। चलो ठीक है जी, बोलिया बिल्कुल सही है, थोड़ा स्लो बोलिया, बट फास्ट दी वारी सी। चलो जी तेज तेज बोलना। फौजी ने कोली विच चावल पा के चौल पा के, चावल नहीं बोलना। अच्छा फौजी ने कोली विच चौल पा के पौड़ी ते बैके खाए। फटाफट बोलो सर। फौजी ने चौल पा के फौजी ने कोली ते कोली विच चौल पा के पौड़ी ते बैके खाए। फौजी ने कोली विच चौल पा के पौड़ी तो बैके खाए। पौड़ी ते बैठ के खाधे। फौजी ने कोली ते चोल पा के पौड़ी ते बह के बोलो बोलो। फौजी ने कोली ते चोल पा के पौड़ी ते बह के खाए। अच्छा ठीक है, कदी ते कदी ते चौथा ही नहीं रहेगा। हुण इत्थे एक बारी लास्ट बोल दे, चलो देन इट्स। फौजी ने कोली ते चोल पा के पौड़ी ते बह के खाए। एटलीस्ट ही ट्राइड। वेल डन सर, इट्स योर टर्न सर। मैं एक बार बोलूंगा। नहीं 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 क्यों, ये फिर सर तुसी कहो सी पागल से कि असी पांच पांच बार बोलिया, कहो। हां आप लाओ। हां फौजी ने कोली विच चोल पा के पौड़ी ते बैठ के खाए। फौजी ने कोली विच चोल पा के पैड़ी ते बैठ के खाए। पैड़ी पौड़ी ते बैठ के पौड़ी ते बैठ के। फौजी ने कोली विच चोल पा के पौड़ी ते बैठ के खाए। फौजी ने कोली विच चोल पा के पौड़ी ते बैठ के खाए। एक बार और सर।
फौजी ने कोली दे ना फौजी ने कोली कोली चोल पा के पौड़ी दे बैठ के खाए। ठीक है जी, चलो फाइनली तुसी बोलिया है ना, थैंक यू सो मच। अच्छा तुहानू किसे नू गाण दा शौक हैगा? कोई नहीं यार, मुंडिया नू तां इन्ना गाण सर, तो तुसी आवाज क्यों बच कसीड़ी जांदे हो? शायरा ना अंदाज। मैं एक बार भी नहीं बोला कि आवाज में क्या है, क्या दिक्कत है? नहीं सर, तुहाडी आवाज सच्ची बहुत प्यारी है, हैवी है, किसे किसे दी हुंदी आवाज में दी, मेरे वांगू थोड़ू चीख के सारे रौला पाउंदे रहंदे जे मैं चीख रही हां। अच्छा शायर कुछ बोलना चाहोगे? शायरा ना अंदाज। बस क्या बोलना, बस क्या बोल, कितों तुसी? हाँ जी मोगे तो नहीं है, पी भी नत्ती वाले। अच्छा जी प्लीज एक एक करके अपना नाम दस दो। मेरा नाम अमृतपाल सिंह है। अमृतपाल सिंह। अमनदीप सिंह। अमनदीप सिंह। जशन। जशन। हैप्पी सिद्धू। हैप्पी सिद्धू। चलो जी, तुहाडे चारां दे नाम बहुत प्यारे ने सर, ते पढ़दे हो या फिर ऐश करदे हो? ਪੜਾ ਹਟੇ ਹੁੰਦੇ ਐਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਐਸ਼ ਕਰਦੇ ਵਰਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂਜੀ, ਵਰਕ ਦੇ ਨਾਲ ਐਸ਼। ਇਹ ਤੂੰ ਐ ਨਹੀਂ ਐਸ਼ ਕਰਨੀ ਆ, ਇਹਦਾ ਪਤਾ ਮੈਨੂੰ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਸਰ ਵਰਕ ਵੀ ਤੇ ਐਸ਼ ਵੀ? ਐਸ਼ ਇਹ ਕੰਮ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। ਜੌਬ ਕਰਦਾ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸੈਕਟਰ ਵਿੱਚ। ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸੈਕਟਰ ਵਿੱਚ? ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਜੌਬ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਨਹੀਂ ਮੋਗਾ। ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰਨ ਆਏ ਫਿਰ ਅੱਜ? ਘੁੰਮਣ ਆਏ ਤੇ ਵਾਪਸ ਚੱਲ ਜਾਣਾ ਫਿਰ? ਕੱਲ ਰਹਾਂਗੇ ਦੋ ਚਾਰ ਦਿਨ। ਨਜ਼ਾਰੇ ਲੈਣੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ? ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਆਏ ਨੇ ਕਿੱਦਾਂ? ਸ਼ਿਮਲਾ ਵੀ ਜਾਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ, ਸ਼ਿਮਲਾ ਵੀ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਕੱਲ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਸ਼ਿਮਲਾ ਵੀ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਅੱਛਾ ਫਿਰ ਵਾਪਸੀ ਕਦੋਂ ਆਵੋਗੇ ਦੀ? ਵਾਪਸੀ ਜੇ ਮੂਡ ਬਣ ਗਿਆ ਫਰੀ ਆ ਜੇ ਦਰ ਮੌਕੇ ਕੀ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਐਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੇ ਕੰਮ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਕਾਲ ਕਰਤੀ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸੈਕਟਰ ਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸੈਕਟਰ ਚ ਜੇ ਕਾਲ ਕਰਨਗੇ ਠੀਕ ਆ, ਉਹਨੇ ਤਾਂ 90 ਕਿੱਲੇ ਪੈਲੀ ਛੱਡੀ ਹੋਈ ਕਰ ਦੇਣੇ, ਉਹ ਕਰੀ ਜਾਣੇ ਖੇਤੀ ਆਪਾਂ ਐਡੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਉਹਨੇ ਕੁਛ ਨਾ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹੈ ਬੱਚੇ ਆ, ਐ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਐਸ਼ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਬਾਹਰ ਕਰਦੇ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਚਾਚੀ ਹੈਗੀ ਇਹ ਇਹਦੇ ਚਾਚੇ ਲਈ ਸ਼ਰਮ ਕਰ ਲੈ ਭਤੀਜ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਫਾਦਰ ਬੁਲਾ ਲਓ ਫਿਰ ਤਾਂ ਦੇਖੀ ਜਾਊਗਾ ਨਾ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਅਤੇ ਜੀ ਇੱਕ ਟੰਗ ਟਵਿਸਟਰ ਬੋਲਣਾ, ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਓ ਸਰ ਪਲੀਜ਼, ਅਤੇ ਇੱਕ ਟੰਗ ਟਵਿਸਟਰ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲਣਾ ਆ, ਮੈਂ ਯਾਦ ਕਰ ਲਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਭੁੱਲ ਜਾਣਾ, ਸੌਖਾ ਹੀ ਆ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਹਾਏ। ਅੱਛਾ ਕੈਨੇਡਾ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ? ਬਾਰਵੀਂ ਪਾਸ ਛੱਡਣਾ, ਇੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਚੱਲ ਜਾਈਏ। ਇੰਡੀਆ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਕੀ ਆ? ਵਾਹ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਸਹੇਲੀ ਛੱਡ ਗਈ? ਨਹੀਂ ਸਹੇਲੀ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸਹੇਲੀਆਂ ਥੋੜੀ ਬਣਾਈ ਦਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਆ ਬਈ ਯਾਰ ਹੈਗੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ। ਇਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਹੈਗੀ, ਪਰ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਇੰਡੀਆ ਛੱਡਣਾ ਕਿਉਂ? ਇੰਡੀਆ ਤਾਂ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰਾ ਆ। ਉਦਾਂ ਹੀ ਬਸ ਕਰਪਸ਼ਨ ਵਾਲੀ ਹੋ ਗਈ। ਕਰਪਸ਼ਨ ਘਰ ਬੈਠੀ ਤੁਹਾਡੇ? ਘਰ ਹੀ ਬੈਠੀ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੀ। ਬਾਪੂ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਕੀ ਲਿਆ ਅੱਜ, ਬਾਪੂ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਕੀ ਲਿਆ ਅੱਜ, ਫੇਰ ਹੀ ਕਰਪਸ਼ਨ ਹੀ ਆ, ਬਾਪੂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦੇ ਕਰਪਸ਼ਨ ਹੀ ਆ ਉਹ। ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਆ, ਹੁਣ ਘਰ ਵੀ ਬਾਪੂ ਨਾਲ ਵੀ ਕਰਪਸ਼ਨ ਚੱਲਦੀ ਹੈ। ਚਲੋ ਜੀ, ਅੱਛਾ ਟੰਗ ਟਵਿਸਟਰ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਬਟ ਪਹਿਲਾਂ ਟੰਗ ਟਵਿਸਟ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲਣਾ। ਮੈਂ ਦੋ ਵਾਰੀ ਬੋਲਣਾ ਸਿਰਫ, ਤੁਸੀਂ ਪੰਜ ਪੰਜ ਵਾਰ ਬੋਲਣਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਮੈਂ ਬੋਲਦਾ ਨਾ, ਇਹ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਵੈਸੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸੋਹਣੀ ਲਿਆ ਹੋਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਯਾਦ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਣਾ ਜਿੰਨੀ ਵਾਰ ਮੈਂ ਬੋਲ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋਗੇ? ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲਦਾ ਮੈਂ ਚੇਂਜ ਕਰ ਦਾਂਗੀ, ਮੇਰਾ ਵਾਅਦਾ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੋਲਦਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਚੇਂਜ ਕਰ ਦਾਂਗੀ। ਚੇਂਜ ਕਰਕੇ ਨਾ, ਨਹੀਂ ਕਿੱਦਾਂ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਲਿਖਦਾ ਸੋਹਣਾ ਜਿਹਾ ਫੁੱਲ ਬੂਟੇ ਪਾ ਕੇ, ਹੈ ਨਾ, ਵੀ ਇਹ ਬੋਲਣਾ ਆ। ਵਿਆਹ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਤਾਂ, ਪੁਰਾਣਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਸਮਝੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੁਛ? ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਅਸੀਂ ਤਾਂ, ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਲਓ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਨਵਾਂ ਵੀ ਹਾਈ ਹੂੰ ਮੇਰੇ ਬਾ, ਮੈਨੂੰ ਬੋਲਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਬੋਲੀ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਸੁਣੋ ਇੱਕ ਵਾਰ ਬੋਲਾਂ ਮੈਂ, ਫੌਜੀ ਨੇ ਕੌਲੀ ਵਿੱਚ ਚੌਲ ਪਾ ਕੇ ਪੌੜੀ 'ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਧੇ, ਤੇ ਅਤੇ ਚੇ ਕਿੱਥੇ ਲੱਗ, ਚ ਕਿੱਥੇ ਲੱਗਣਾ ਉਹ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣ ਲਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਹੀ ਲਿਆ ਹੋਣਾ, ਉਹ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੇ ਹੋ ਗਿਆ। ਫੌਜੀ ਨੇ ਕੌਲੀ ਵਿੱਚ ਚੌਲ ਪਾ ਕੇ ਪੌੜੀ 'ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਖਾਧੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਉੱਧਰੋਂ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰੀ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਆਏ ਨੇ, ਜਿਹੜੀ ਮਰਜ਼ੀ ਪੌੜੀ, ਆਹ ਪੌੜੀਆਂ ਲਾ ਲਓ ਭਾਵੇਂ। ਫੌਜੀ ਨੇ ਕੋਲੀ ਵਿੱਚ ਚੌਲ ਪਾ ਕੇ ਪੌੜੀ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਧੇ। ਪੰਜ ਵਾਰ ਬੋਲਣਾ ਫਟਾਫਟ, ਆ ਰੁਕ ਰੁਕ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ। ਹਾਂ ਬਾਰੀ ਬਾਰੀ ਬੋਲਦਾ, ਪੰਜ ਵਾਰੀ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਦੋ ਵਾਰੀ ਤੂੰ ਬੋਲ,
ਇਹ ਚੀਟਿੰਗ ਥੋੜੂ ਕਰਨੀ ਮੈਂ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਮਨੀਸ਼ਾ ਚੀਟਿੰਗ ਕਰਦੀ ਆ ਤਿੰਨ ਤਿੰਨ ਅੱਖਰ ਬੋਲ ਦਿੰਦੇ ਕਿਵੇਂ ਫੌਜੀ ਨੇ ਕੋਲੀ ਵਿੱਚ ਚੌਲ ਪਾ ਕੇ ਪੌੜੀ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਧੇ ਫੌਜੀ ਨੇ ਕੋਲੀ ਵਿੱਚ ਚੌਲ ਪਾ ਕੇ ਪੌੜੀ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਧੇ ਫੌਜੀ ਨੇ ਕੋਲੀ ਵਿੱਚ ਚੌਲ ਪਾ ਕੇ ਪੌੜੀ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਧੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਟੋਟਿਆਂ 'ਚ ਬੋਲਿਆ ਪਰ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਟੋਟਿਆਂ 'ਚ ਬੋਲਿਆ ਟੋਟੇ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਹੁਣ ਫੌਜੀ ਨੇ ਨਹੀਂ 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 ਇਹ ਬਾਸਮਤੀ ਵਾਲੇ ਸੀ ਮੈਂ ਬਣਾਏ ਆ ਬਾਸਮਤੀ ਵਾਲੇ ਸੀਗੇ ਰਹਿ ਗਏ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਏ ਨਾ ਇੰਨੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਾੜੀ ਕੁਕਿੰਗ ਕਰਦੀ ਮੈਂ ਮਾੜੀ ਮੋਟੀ ਬਣਾ ਲੈਂਦੀ ਹਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਫੌਜੀ ਨੇ ਫੌਜੀ ਨੇ ਕੋਲੀ ਵਿੱਚ ਚੌਲ ਪਾ ਕੇ ਪੌੜੀ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਧੇ ਫੌਜੀ ਨੇ ਕੋਲੀ ਵਿੱਚ ਚੌਲ ਪਾ ਕੇ ਪੌੜੀ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਧੇ ਫੌਜੀ ਨੇ ਕੋਲੀ ਵਿੱਚ ਚੌਲ ਪਾ ਕੇ ਪੌੜੀ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਧੇ ਫੌਜੀ ਨੇ ਕੋਲੀ ਵਿੱਚ ਚੌਲ ਕੋਲੀ ਵਿੱਚ ਚੌਲ ਪਾ ਕੇ ਪੌੜੀ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਧੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਉੱਧਰ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੇ ਸਾਰੇ ਮੰਗਾ ਦੇਣੇ ਆ ਸਰ ਇਹ ਤਾਂ ਚੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਨਾ ਫਿਰ ਨਹੀਂ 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 ਨੋ ਨਾ ਵੀ ਨਾ ਬਈ ਨਾ ਨਹੀਂ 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 ਹਾਂ ਇਧਰ ਸਟਾਰਟ ਉਹ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਬੋਲੂ ਆ ਮੈਂ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਦੋ ਵਾਰ ਬੋਲ ਦਿਓ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਨਾ ਠੀਕ ਹੈ ਦੋ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਆ ਇੰਨਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੋਲਣਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅੱਛਾ ਇਹਨੂੰ ਕੋ ਫੇ 20 ਵਾਰੀ ਬੋਲੇ ਫੇਰ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਸੁਣਾਂਗੇ ਹਾਏ ਜਵਾਕ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਆ ਕੈਨੇਡਾ ਜਾਣਾ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਡਾਲਰ ਵੀ ਭੇਜਣੇ ਬਸਾਂ ਪੇਪਰ ਕੱਢੇ ਲੈਂਟਾਂ ਲੁਟਾਏ ਨੇ ਲੋੜੀਆਂ ਕਿੱਦਾਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਿਆ ਕਲੀਅਰ ਹਾਏ ਓਏ ਨੂਰ ਹੀ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਸੱਤ ਬੈਂਡ ਹੈ ਪੂਰੀ ABC ਸੁਣਾਇਓ ਸਿੱਧੀ ਨਹੀਂ ਪੁੱਠੀ ਇੰਨਾ ਕੋ ਨਾ ਉੱਥੇ ਕਿਹੜਾ ਪੁੱਠੀ ਐਲਟਸ ਕਰਾਈ ਆ ਲੈ ਹੱਦ ਹੋ ਗਈ ਸੁਣਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ ABC ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸਿੱਧੀ ਪੁੱਠੀ ਐਲਟਸ ਥੋੜੀ ਕਰਾਈ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਕੀ ਕਰਵਾਈਏ ਉਧਰ ਮੋਗੇ ਬਠਿੰਡੇ ਮਾਨਸੇ ਵੱਲ ਹਨਾ ਲੁਧਿਆਣਾ ਵੀ ਉਧਰ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਚਲੋ ਜੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਤੁਸੀਂ ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਆ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਲਾਸ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਮੁਰਗਾ ਵਾਂਜੋ ਚਲੋ ਜੀ ਖੜੇ ਸਰ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਰੀ ਬੋਲਣਾ ਕੀ ਆ ਫੌਜੀ ਨੇ ਹਾਂ ਰਵਲ ਚਲਾ ਦੀ ਤੇ ਗੋਲੀ ਇਹਦੇ ਵੱਜੀ ਇਹਦੇ ਮਾਰੇ ਗੋਲੀ ਇਹਦਾ ਪੀਸੀ ਮਹਾ ਕਲੀਅਰ ਕਰਾਈ ਆ ਇਹਦਾ ਗੁਆਂਢੀਆਂ ਨਾਲ ਲੜਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਜੀ ਪਲੀਜ਼ ਫੌਜੀ ਨੇ ਕੋਲੀ ਚੌਲ ਪਾ ਕੇ ਪੌੜੀ ਤੋਂ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਧੇ ਜੀ ਫੌਜੀ ਨੇ ਚੌਲ ਪਾ ਕੇ ਕੋਲੀ ਵਿੱਚ ਪੌੜੀ ਤੋਂ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਧੇ ਫੌਜੀ ਨੇ ਚੌਲ ਪਾ ਕੇ ਕੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੌੜੀ ਚ ਪਾ ਕੇ ਖਾਧੇ ਫੌਜੀ ਨੇ ਕੋਲੀ ਵਿੱਚ ਚੌਲ ਪਾ ਕੇ ਚੌਲ ਵਿੱਚ ਕੀ ਉਲਟ ਪੁਲਟ ਫੌਜੀ ਨੇ ਚੌਲ ਕੋਲੀ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਪੌੜੀ ਚ ਪਾ ਕੇ ਖਾਧੇ ਫੌਜੀ ਨੇ ਚੌਲ ਪਾ ਕੇ ਕੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੌੜੀ ਚ ਪਾ ਕੇ ਖਾਧੇ ਫੌਜੀ ਨੇ ਚੌਲ ਪਾ ਕੇ ਕੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੌੜੀ ਚ ਪਾ ਕੇ ਖਾਧੇ ਜੀ ਅੱਛਾ ਸਰ ਸਟੱਡੀ ਕਿੰਨੀ ਕੀਤੀ ਸਟੱਡੀ ਮੇਰੀ ਡਿਪਲੋਮਾ ਮਕੈਨੀਕਲ ਦਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 4 ਸਾਲ ਦੀ ਮੇਰੀ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜੀ ਦੇਸ਼ਭਗਤ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ BA BA ਕੀਤੀ ਆ ਉਧਰੋਂ ਹੀ ਹਾਂ ਜੀ DM ਕਾਲਜ ਓਕੇ ਤੁਸੀਂ ਪਲੱਸ 2 ਹਾਂ ਜੀ ਪਲੱਸ 2 ਪੰਜਾਬੀ ਗਾਣੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਗਾਉਂਦੇ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਹੈਗੇ ਸੁਣੀਦੇ ਆ ਕੱਲੇ ਆਉਂਦੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਆਉਂਦੇ ਆ ਆਉਂਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ ਨਹੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਗਾਣੇ ਸੁਣੀਦੇ ਆ ਗਾਈਦਾ ਨਹੀਂ ਵਧੀਆ ਲੱਗੇ ਸੁਣੀਦਾ ਅੱਛਾ ਕੋਈ ਇੱਕ ਗਾਣਾ ਜਿਹੜਾ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇ ਵਾਲਾ ਸੁਣਾ ਦੇ ਯਾਰ ਬੰਦਾ ਹੁਣ ਕੀ ਸੁਣਾਵਾਂ ਯਾਰ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰਾ ਗੀ ਸੁਣਾਓ ਜਸ ਦੋ ਕੁ ਲਾਈਨਾਂ ਸੁਣਾਉਣੀਆਂ ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਸੁਣਾਵਾਂਗੀ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੈ ਮੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਉੱਤੇ ਨੂਰ ਦੱਸਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹਦਾ ਉੱਠੂਗਾ ਜਵਾਨੀ ਵਿੱਚ ਜਨਾਜ਼ਾ ਮਿੱਠੀ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾਉਣਾ YouTube ਤੇ ਕਰ ਦਿਓ ਤੇ ਹੋਰ ਸੁਣਾ ਦਿਓ ਮੈਨੂੰ ਗਾਣੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਆਪ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਨਾ ਲਾਈਕ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨਾਲ ਸੁਣਾਇਆ ਮੈਂ ਵੀ ਬੜੀ ਨਖਰੇ ਪੱਟੀ ਆ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ ਜੋ ਮੈਂ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਦੀ ਹੈ ਆਉਂਦੇ ਬਸ ਮੈਨੂੰ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਣਾ ਹੋਵੇ ਆਪਾਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਪੁੱਛ ਲਓ ਮੈਂ ਤੇ ਗਾਣਾ ਸੁਣ ਲਓ ਗਾਣਾ ਸੁਣ ਆ ਭਾਈ ਗੁੰਦਾ ਵੀ ਆ ਚਲੋ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੰਗ ਛੱਡਣੀ ਪੈਣੀ ਆ ਫਿਰ ਹੀ ਦੁਨੀਆ ਮੁੰਨੇ ਗਾਵਾਂਗੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਪੁੱਛੋ ਇਧਰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਜੀ ਪਲੀਜ਼
कागज बनाउंदे जो दनाल दे फोकी ठाड़ा शिकार नहीं मार दे कागज बनाउंदे जो दनाल दे फोकी ठाड़ा शिकार नहीं मार दे जिन्हें चकना वरंट किसे तो की कहते थे हाँ जिन्हें देड़नी हिक वरंट नहीं लेंदे जिन्हें देड़नी उम्मीद कर दी गल चंगी लगी हो मुंडे ने आइलेट्स क्लियर कर लिया जी बाहर जाने दी तैयारियां ने असीं पता नहीं कदों जाना बट लेट्स सी जी किल्लियां ना दे देना उन्होंने वीजा तुहानू जिन्नी खप बोलते सारी रात इत्थे रहना पैना पता लगे हुंदा ठंड भी वध गई है कुल्फी बन जी है ना अच्छा फिर वापसी दो तीन दिन तक है ना बाकी देखते हैं मूड ते डिपेंड है शिमले जाना बी तुसी फिर मुंडे ने बाहर चल जाना फिर टाइम थोड़ा ना लगना है ताई आए ताई आए घूमना ठंड तो बहुत डरदा वा अच्छा इनु क्या भाई शिमले ठंड हड्डा वाड़ के जा ओते जाए तो दिक्कत ना आवे अरे ओते तो बर्फ ही बहुत पैनी है बताई दा हड्डा जे वाड़ना ठंड हड्डे ग्लासा च पई जंदी तेरे बहुत सही है थैंक यू सो मच सर सच्ची गाल जी की नाम है तोडा सड्डा समीर नाम समीर मोहम्मद हारून अरुण ठीक है जी अच्छा चंडीगढ़ दे रहने वाले हो यस ठीक है अच्छा की करते हो जी जॉब करते हैं जॉब करते हैं जॉब जॉब मैं पूछ सकती हूँ जॉब के लिए करते हो कि दसना नहीं है दसना नहीं है दस भाई कोरी ना अच्छा तुसी मंडी ची करते हो जो अच्छा जो मतलब अपनी फ्रूट की वो लगती है फट फूड अच्छा जो फूड फ्रूट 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 ओके ठीक है जी फ्रूट मैंने थोड़ा ओके मैंने थोड़ा लेट समझ आया बट आ गया ठीक है जी अच्छा जी इत्थे रहंदे हो लोकल फिर इत्थे अक्सर घूमने आंदे रहंदे हो जी हां जी जी ठीक है जी कल्ले आए हो फैमिली ना नहीं आए नहीं नहीं कल्ले आए ये टाइम पास करने आया सी टाइम पास करे नहीं हुंदा जी घरे भी होंदा जी अभी मन मून कर गया मर जाने झील च घूमने च बस झील च घूमया ठीक है मन दी गल है ये मन बड़ा नटखट रहंदा अच्छा जी ਪੌਦਿਆਂ ਨਾਲ ਗ੍ਰੀਨਰੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈਗਾ ਤਾਹੀਓ ਇੱਥੇ ਘੁੰਮਣਾ ਹੈ ਨਾ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਨਾ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਸਾਡੇ ਘਰ ਨਾ ਮਨੀ ਪਲਾਂਟ ਲੱਗਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਉਹ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਘਰ ਲੱਗਾ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪੱਤੇ ਵੱਧਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਜੇ ਮਨੀ ਪਲਾਂਟ ਘਰ ਲਗਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਮਨੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਊਗੀ ਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਵੀ ਮਨੀ ਪਲਾਂਟ ਲੱਗਾ ਸੀ ਜੇ ਲੱਗਾ ਸੀ ਤਾਂ ਮਨੀ ਕਿੰਨੇ ਕਾ ਹੀ ਆ ਮਨੀ ਪਲਾਂਟ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਮੇਰੇ ਘਰ 'ਚ ਵੈਸੇ ਵੀ फिलहाल अभी तो न्यू मकान लिया भी बनाना है उसको फिर लगाएंगे अच्छा वाओ मेरे क्वेश्चन आंसर किधर चला गया अच्छा मतलब की मकान बनाना है या फिर उसको चॉइस तो है कि वैसे रखना चाहिए मनी प्लांट से ग्रीन ग्रीन बढ़िया लगता है अच्छा तो अनु की लगता कि जेड़ा मनी प्लांट है वो लगाना मनी आंदी है जी हां जी नहीं मनी तो नहीं आंदी मतलब सही है लगता है मतलब अच्छे से लगता है जी घर सुंदर सा दिखता है मनी मतलब मनी प्लांट लगा के अच्छा सुंदर देखता है कर लगाना बट मनी नहीं आंदी मानते हो मनी तो बहुत हो जी कुदरत की देन है जो आंदी नहीं आंदी हो तो बट फिर भी तुसी की मानते हो मैं तो कुछ नहीं मानता जी फिलहाल कुछ तो मानो कुछ तो मानना पड़ेगा ऐसा थोड़ी मैं कुछ नहीं मानता आंदी है या नहीं आंदी एक चीज दसो नहीं आंदी नहीं आंदी फिर किदा आंदी है मनी मनी अपनी मेहनत से आंदी जी बस जो भी है अपनी मेहनत अपने पैरों पे खड़े होंगे जब मेहनत करोगे तभी आएगी ठीक है चलो ये तो कहते कि मनी मेहनत करके आंदी है तो मनी प्लांट का लगा नहीं नहीं हमारे नहीं लगा जे लगाओगे तो की लगता कि मनी आओगे कि नहीं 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 इतनी जरूरत भी नहीं है जरूरत नहीं है कितना हैगा बहुत है बहुत है उससे खुशी ऊपर वाह सेटिस्फाई ने भाई अपनी जिंदगी तो चलो होना भी चाहिए है एक और मेरा छोटा जिहा सवाल आ सवाल नहीं टंग ट्विस्टर आ ठीक है जी फौजी ने कौली विच चौल पा के पौड़ी ते बह के खाधे ये तुसी बोलना है ठीक है फौजी ने पौड़ी विच नहीं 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 मैं दोबारा बोल दी हां अगे आ जाओ सर एक और मैं दोबारा रिपीट कर दी तुसी पांच बार बोलना ध्यान ना सुनियो फौजी ने कौली विच चौल पा के पौड़ी ते बह के खाधे फौजी ने कौली विच पौड़ी ते चौल कितने गए चौल चौल खा जावा इधर थोड़ी खा जाने बोलना
फौजी ने कोली विच चोल पे के पौड़ी विच खाती है। पौड़ी विच पौड़ी ते बह के खाती है। पौड़ी ते बह के खाती है। पांच बार बोलना ठीक है जी। फौजी ने हसो ना तुम्हारी बारी भी आनी है। मैं नहीं बोलूं। इन्हें तो भी बुलवाना है। आपने बातें बातें मुझे बुलवाई थी। ठीक है ठीक है ठीक है दोबारा सॉरी सॉरी मेरी मिस्टेक सी। अच्छा हूं दोबारा। फौजी ने कोली विच चोली पौड़ी ते बह के खाती। चोल पौड़ी ते बह के खाती। चोली की खानी उन्हें मैंने ये दसो पहला। फौजी ने कोली भी चोल पौड़ी ते पैके खाती। ठीक है फौजी ने कोली अरे सही बोल एक दो बारी बोल लो पांच बार तू जा भाई जब तक तुझे सही नहीं बोल दे बार बार बंदा कंफ्यूज हो जाएगा ना तनु बोलना होता ना तनु पता लग गया वर्ड्स की है एक बार और बोल दो हम एकदा तो ढूंढा तो बार बार तुझे मेरे तो बुलाई जाना फिर तो गल ही नहीं बनी नहीं नहीं तुझे बोलना भाई तुझे बोलो जी दोबारा बोल रहा था अच्छा चलो ठीक है मैं बट स्लो बोलांगी ठीक है। फौजी ने कोली विच चौल पा के पौड़ी ते बह के खाते। ठीक है जी। फौजी ने कोली विच चौल पा के पौड़ी ते विच खाती। पौड़ी ते बह के पौड़ी ते बह के खाती। फौजी ने कोली विच चौल पौड़ी ते बह के खाती। फौजी ने कोली कोली ते चौल पौड़ी विच बह के खाती। एटलीस्ट ही ट्राइड जी जी भाई नहीं नहीं तो नू ट्राई नहीं हां हां कोई गल नहीं ट्राई करो जे तुसी बोले ता मैं ठीक है नहीं ता नहीं बट बोलना नहीं जाए नहीं ए तो हार मानने वाली गल होगी फिर मेरे बस की बात नहीं। अच्छा चलो ठीक है इन्होंने हार मान ली डन। सो एक बहुत ही ब्यूटीफुल मैम सानू मिले ने उन्होंने गल्ला बात कर दिया। हेलो मैम। हेलो जी। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ ਬਾਅਦ ਚ ਪੁੱਛਾਂਗੀ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੋ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਨਾਓ ਪਲੀਜ਼ ਸੇ ਵਾਟਸ ਯੂਰ ਨੇਮ। ਮਾਈ ਨੇਮ ਇਜ਼ ਰਿਧਿਮਾ ਨਾਗਪਾਲ ਜੀ। ਆਈ ਐਮ ਫਰਮ ਦਿੱਲੀ। ਦਿੱਲੀ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗੀ ਸੀ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਕਿਦਾਂ ਲੇਖਦੇ? ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਮੈਂ ਘੁੰਮਣ ਆਈ ਹਾਂ ਮੈਮ। ਓਕੇ ਫੈਮਿਲੀ ਨਾਲ ਜਾਂ ਇਕੱਲੇ? ਨਹੀਂ ਭਰਾ ਹੈ ਨਾਲ ਮਗਰ ਉਹ ਜਰਾ ਫਰੈਂਡਸ ਨਾਲ ਬਿਜ਼ੀ ਹੈ ਗੱਲ ਤੇ ਮੈਂ ਵਾਕ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਇੱਥੇ। ਇਦਾਂ ਨਹੀਂ ਭਰਾ ਹੁੰਦੇ ਆ ਪਤਾ ਜਿਹੜੇ ਇਕੱਲੇ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਆਪ ਉਹ ਆਪਣੀ ਸਹੇਲੀਆਂ ਨਾਲ ਘੁੰਮਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਦੋਸਤ ਨਾਲ ਸਹੇਲੀਆਂ ਨਾਲ ਜਿੱਦਾਂ ਵੀ ਹੈ ਨਾ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਗੁੱਟਿਓ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਲਾਇਓ ਮੰਮੀ ਨੂੰ ਇਹ ਆਪ ਇਕੱਲਾ ਘੁੰਮਦਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਕੱਲੀ ਨੂੰ ਛੱਡਤਾ ਇਹਨੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਸਭ ਜਗ੍ਹਾ। ਅੱਛਾ ਤੁਹਾਡੇ ਦੋਵੇਂ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ? ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ। ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੋਂ ਮੋਸਟਲੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੜਾਈ ਹੁੰਦੀ ਸੀ? ਡਾਂਟ ਪੜਾਉਂਦਾ ਸੀ ਪਾਪਾ ਤੋਂ ਕਦੇ ਮੰਮੀ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ? ਬਸ ਝੂਠ ਬੋਲ ਦਿੰਦਾ ਸੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਇਹਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇਹਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ ਨਾ। ਅੱਛਾ ਟੀਵੀ ਦੇ ਰਿਮੋਟ ਪਿੱਛੇ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਲੜਾਈ? ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਬਈ ਲੜਾਈ ਟੀਵੀ ਮੈਚ ਦੇਖਣਾ ਮੈਂ ਸੀਰੀਅਲ ਦੇਖਣੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਗਾਣੇ ਸੁਣਦੇ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਸੁਣਾਂਗਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਮੈਂ ਹਿੰਦੀ ਸੁਣਨੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲੇ ਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ। ਚਲੋ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ। ਮੈਮ ਤੁਸੀਂ ਪੇੜ ਪੌਦਿਆਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ। ਉਨਕੋ ਬੱਚੋ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਤਲਬ ਕੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ ਉਨਕੀ ਵੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਕਸੀਜਨ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਐਜ਼ ਵੈਲ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੇ ਲੱਗਦੇ ਕੁਦਰਤ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਦੇ ਵੀ ਛੇੜਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਅਤੇ ਮਨੀ ਪਲਾਂਟ ਦਾ ਲੱਗਾ? ਹਾਂਜੀ ਮੇਰੇ ਘਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ। ਕਿਉਂ ਲਾਇਆ ਤੁਸੀਂ? ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ੁਭ ਹੁੰਦਾ ਅੱਛਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਨਾਲੇ ਪਿਆਰ ਵੀ ਹੈ ਅੱਛੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਪੇੜ ਪੌਦੇ। ਤੁਲਸੀ ਲਗਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਘਰ ਔਰ ਗੁਲਾਬ ਕਾ ਲਗਾਇਆ ਹੋਇਆ ਗੇਂਦਾ ਲਗਾਇਆ ਹੋਇਆ ਨਿੰਬੂ ਵੀ ਉਗਾਏ ਨੇ। ਨਿੰਬੂ ਬਹੁਤ ਮਹਿੰਗੇ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਚਲੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਅੱਛਾ ਬਟ ਮੈਨੂੰ ਮੈਨ ਕਿ ਮੇਰੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਘਰ ਆਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਮਨੀ ਪਲਾਂਟ ਇਸ ਲਈ ਲਗਾਇਆ ਕਿ ਮਨੀ ਘਰ ਵੱਧ ਆਉਂਦੀ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਟਰੂ ਆ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਇਹ ਗੱਲ ਟਰੂ ਹੈ ਮਤਲਬ ਮੰਨਣ ਦੇ ਉੱਪਰ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਅੱਛੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਉਂਦਾ ਪੌਦਾ ਮੈਂ ਲਗਾ ਲੈਂਦੀ ਹਾਂ। ਓਕੇ ਬਟ ਆਪਾਂ ਮਨੀ ਪਲਾਂਟ ਦੀ ਗੱਲ ਜਿਵੇਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਹ ਟਰੂ ਆ ਜਾਂ ਫਿਰ ਨਹੀਂ? ਨੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਟਰੂ। ਟਰੂ? ਯਾ ਹਾਂ ਇਟਸ ਟਰੂ। ਚਲੋ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਨਾ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਸ਼ਾਇਦ ਹੁਣ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਵਿੱਦਿਆ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਮੋਰਪੰਖ ਸ਼ਾਇਦ ਵਿੱਦਿਆ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿੱਦਿਆ ਨਾ ਉਹ ਆਪਾਂ ਬੁੱਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਐਵੇਂ ਕੀਤਾ? ਹਾਂ ਬਚਪਨ 'ਚ ਕੀਤਾ। ਬਚਪਨ 'ਚ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਛੱਡਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਛੱਡਦੀ। ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਵਿੱਦਿਆ ਪੜ੍ਹਾਈ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਬੁੱਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਾਂਗੇ ਤਾਂ ਵਿੱਦਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਵੀ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਮੰਨਦੇ ਸੀ ਉਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਅਤੇ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਵੈਸੇ ਵੀ ਨਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦਾ ਮਾਪਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਨਿੱਕੀ ਨਿੱਕੀ ਗੱਲ ਦਾ ਨਾ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਬੜਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਇੰਨਾ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ? ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜਦੀ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ। ਵੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਨਾ? ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ। ਚਲੋ ਜੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਉਹ ਬਚਪਨ ਦੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅਸੀਂ ਸਮੇਟ ਕੇ ਨਾਲ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਟੰਗ ਟਵਿਸਟ ਦਊਂਗੀ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲਣਾ। ਵੈਸੇ ਮੈਮ ਨੇ ਸੁਣ ਲਿਆ ਬਟ ਸਟਿਲ ਆਈ ਵਿਲ ਟੈਲ ਟੂ ਹਰ ਮਾਈ ਬੈਸਟ। ਮੈਂ ਨਾ ਬੋਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਫਿਰ? ਨਹੀਂ ਬੋਲੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਫੌਜੀ ਨੇ ਕੌਲੀ ਵਿੱਚ ਚੌਲ ਪਾ ਕੇ ਪੌੜੀਆਂ 'ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਧੇ ਜਾਂ ਪੌੜੀ 'ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਧੇ ਕੀ? ਦੁਬਾਰਾ ਬੋਲਣਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ।
फौजी ने कौली विच चौल पा के पौड़ी ते बह के खाधे। फौजी ने कौली च चौल पा के पौड़ी च बह के खाधे। पौड़ी ते बह के खाधे। ये पांच बार बोलना फटाफट। आई विल नॉट से नाउ। ओके, दिस इज अ टास्क। फौजी ने कौली च चौल पा के पौड़ी च बह के खाधे। चौल फौजी ने कौली च चौल पा के पौड़ी च बह के खाते। फौजी ने कौली च चौल पा के पौड़ी च बह के खाते। फौजी ने कौली च चौल पा के पौड़ी च बह के खाते। फौजी ने कौली च चौल पा के पौड़ी च बह के खाते। क्या बात है, च ते कितने मिक्स हो गया ये नहीं पता लग गया, बट बोलिया बिल्कुल सही। इन्होंने बोल देता। अच्छा जी, चलो कोई गल नहीं, एटलीस्ट तुसी ट्राई तो किया। अच्छा, तुहानू पंजाबी गाने पसंद है या हिंदी? मैनू तो मैम दोनों ही पसंद है वैसे। ओके जी, कोई एक गीत साझा करना चाहो, कोई भी, दो लाइनें सिर्फ। कोई भी? आवाज़ इतनी अच्छी नहीं है। नॉट एट ऑल, सिर्फ दो लाइनें क्या, मैं नहीं क्या भी पूरा सुनाना। ओके, कौन सा सुनाऊं गाना? जो भी आपकी लिस्ट में, आई मीन म्यूजिक लिस्ट में फर्स्ट पे आया, या जो ज़्यादा सुनते हो, कोई भी। हिंदी सुनाऊं पंजाबी? मैं क्या, तुम इंग्लिश भी सुना सकते हो, साड़ी इंग्लिश भी ठीक ठाक है, ऐनी टुट्टी भज्जी नहीं हैगी जी। ओके, कौन सा गाना गाऊं मैं? कोई भी। कौन सा सिंगर फेवरेट कौन सा है आपका? सिंगर तो मेरे बहुत सारे हैं फेवरेट। सिद्धू मूसे वाला बहुत फेवरेट था, बट ही इज़ नॉट देयर नाउ, बट यू कैन सिंग अ सॉन्ग इफ यू वांट। ओके, एक उनका आया था ना नया सॉन्ग अभी पीछे आया था, 295, वो भी अच्छा था। बाकी भी काफ़ी सारे सॉन्ग्स उनके अच्छे हैं, मुझे एक्चुअली पूरा याद भी नहीं है, दो लाइन थोड़ा सुनती तो फिर दोबारा। चलो कोई बात नहीं, थैंक यू सो मच मैम। थैंक यू जी। सो मैम नू गीत याद तो नहीं आ रहे, बट कोई गल नहीं जी, एटलीस्ट इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया एंड टंग ट्विस्ट भी ईजीली बोलता, बट ते छे कदों इधर उधर हो गया पता नहीं लग्या, बट कोई गल नहीं जी, गल्ला बात एवं जारी रहेंगी। सो जी गल्ला बात करते हैं, जिम्मे तुम्हें पहले कहनी हूँ, सो ये अलग अलग शहरों तो आए हैं जी मुंडे। चलो जी गल्ला बात करते हैं। हैलो जी, प्लीज़ अपना नाम बता दीजिए और आप कहाँ से हैं ये भी बताना। मेरा नाम आयुष अग्रवाल है, मैं वेस्ट बंगाल से हूँ। आयुष अग्रवाल, वेस्ट बंगाल, ठीक है। हाय, आई एम प्रवीण गोहिल, आई एम फ्रॉम गुजरात। हाँ है गुजरात, गुजरात का फूड बड़ा प्यारा होता है ना, मीठा होता ना, पसंद है ना? बहुत बहुत, मैं यहाँ मिस कर रहा हूँ गुजरात का फूड, ऐसा सीन है। आपने बनाना आता है तनु? हाँ, आपने खुद नहीं आता आपको बनाना? थोड़ी डिशेस आती है, बट पीजी में रहता हूँ ना, वही सीन है, किचन रहता नहीं हमारे पास, इसलिए। चलो ठीक है, प्लीज़। तुषार कुमार फ्रॉम बिहार। ओके जी। मेरा नाम रोहित चिल, मैं वेस्ट बंगाल से हूँ। वेस्ट बंगाल से, ठीक है। अच्छा, इन पंजाबी मैं थोड़ी घट बोलूँगी तो हिंदी ज़्यादा बोलूँगी, ठीक है जी। हाँ। क्योंकि इन्हों हिंदी समझ आती है। जब छोटे थे ना तो पेरेंट्स बोल, घर में ना मनी प्लांट का एक होता था, है ना, वो पानी में लगाते थे, आपके घर में भी होता था? हाँ, हाँ, ठीक है जी। यू नो अबाउट लाइक क्या था उसका, क्यों लगाते थे, पता है कुछ? लाइक लक्ष्मी अट्रैक्ट होती है, ऐसा कुछ सीन था, लाइक घर घर में प्रॉस्पेरिटी आती है। हाँ, तो आए पैसे? वो तो पापा को पता है। नहीं, आपको पता होगा, बताओ। आया बहुत है। अच्छा, बहुत आई, दसना नहीं पा रहे। आप तो, मैं गुजराती आदमी हूँ इसलिए अभी आपको क्या ही बता सकता हूँ पैसों के बारे में। ऐसा क्यों? इट्स लाइक इट्स अ स्टीरियोटाइप फॉर गुजराती पीपल्स, दे आर लाइक सो मनी माइंडेड, दैट्स व्हाई लाइक दे नेवर टेल दैट एवरीवेयर पीपल आर सो मनी माइंडेड, नॉट इन गुजरात। लाइक इट्स अ लाइक बेसिक स्टीरियोटाइप अराउंड हियर, लाइक एवरीवन कॉल्ड मी लाइक अ कुड यू बॉय विद। अच्छा, मेरे को गुजराती नहीं आती, मेरी प्रॉब्लम है। हाँ, तो ऐसा है, आपको क्या सीखना है, आप कोई हिंदी में वर्ड बोलिए, मैं आपको गुजराती में ट्रांसलेट कर। चलो मैं सीखती हूँ, मैं इनसे पूछ लूँ, ठीक है। आपको पता है मनी प्लांट कुछ? पैसे आए, पैसे आए? जितने भी आधे आपके आधे मेरे, डन, ठीक है। बताओ कितने आए? फिलहाल तो मंथ एंड चल रहा है, लेकिन अच्छा सभी का ही हाल है, पता मंथ के एंड में ना सभी खाली हो जाते हैं, और होता है कब सैलरी आनी है भाई, कब सैलरी आनी है, अभी पेरेंट्स का वेट ही कर रहे हैं कब सैलरी भेजेगा। हाँ देखो बिगड़िया औलाद। अच्छा सर, तुम दसो क्या बोलो, मनी प्लांट नहीं आए? नहीं आए, आप मेरे जैसे गरीब हो मतलब, है ना। हमारे घर भी नहीं आए, मेरे को घर वाले बोलते थे कि इसको घर में रखने से, डेली इसका पानी चेंज करने से बॉटल में ना, तो ये साफ रहेगा, जितना बढ़ेगा उतने ज़्यादा पैसे आएंगे, शांति भी, आई मीन अच्छा होता है, है ना, मेंटेन रहता है घर का डेकोरम। अच्छा, एक वो तो विद्या पढ़ाई बुक्स में रखते थे, वो भी किया आप लोगों ने? लीफ टाइप आता था वो, हाँ हाँ हाँ, वो हमारे वहाँ पे गुजरात में लाइक ऐसा दिवाली से थोड़े दिन पहले ही एक लाइक
बुक महोत्सव जैसा होता है उसमें सारे, उसको गुजराती में बोलते चौपड़ पूजन। सो उस दिन पे हम लोग है ना सारी जितने भी ग्रंथ वगैरह होते हैं उनकी पूजा करते हैं उस दिन पे, वो रखते बुक के अंदर वो जो लीफ होता है जो विद्या क्या बोलते हैं हाँ उसको, हमारे पंजाब में विद्या पढ़ाई, विद्या पढ़ाई हाँ आपने रखा है। हमारे वहाँ भी होता है सरस्वती पूजा होता है हमारे वहाँ जनवरी में ठीक है। सो वैसे मेरा मतलब ये था पूछने का कि वो उसको अगर बुक्स में रखते हैं तो बोलते हैं कि इससे विद्या ज़्यादा आती है, सो इट्स रियलिटी पढ़ने को लाइक हम तो बचपन से पढ़ने में अच्छे थे जरूरत नहीं थी हमें, इंटेलिजेंट पीपल इंटेलिजेंट है ना, इट्स लाइक रियलिटी है कि नहीं वो तो कमेंट नहीं कर सकते बट लाइक हाँ इट गिव्स अस अ मोटिव टू लाइक स्टडी मोर एंड टू लाइक गेट इंटरेस्ट लाइक इन मोर इन स्टडीज। मेरी इंग्लिश थोड़ी ऐसी है चलो इट्स ओके, मोटिवेशन मिल जाती है, टूटी फूटी तो ऐसे बोल लेती हूँ मैं, इतना भी नहीं है बट थोड़ी कम है आपकी जितनी नहीं आती मेरे को। अच्छा आप रखते थे बुक्स में? रखते थे। उससे आई आपको पढ़ाई ज्यादा? थोड़ी बहुत तो आ गई मोटिवेशन, पढ़ाई कुछ कर ली। अच्छा आपको कुछ नहीं मिला, बस मोटिवेशन मिलता कि हाँ होगा बस। आदमी बहुत दुख है बेचारे हाय, और ये दुख मना रहे हैं, हंसकर मना रहे हैं दुख देखो। इसी जो होता है अच्छे के लिए होता है। हाँ भाई दोस्ती कहते हैं, दोस्त एक दूसरे को बेच कर खा जाए। अच्छा एक छोटा सा टांग ट्विस्टर है ठीक है, तो आपने बोलना है वो ना, आपने चार या पांच बार बोलना है थोड़ा फास्ट, मेरे को आप जितनी बार बोलोगे मैं बोल दूंगी, आई मीन टू से एक बार दो बार आपको बोल के बता दूंगी ठीक है। जस्ट ट्राई टू स्पीक। फौजी ने कौली विच चौल पा के पौड़ी ते बैठ के खाधे। सारे ने मुंह देखो, कैमरा करे ना वाला, कैमरा करो जल्दी मुंह देखो। हमें पंजाबी नहीं आती, ये तो कंफ्यूज हो गया। अच्छा मैं आपको हिंदी में बता देती हूँ, आप अपने तरीके से बोलना ठीक है जी। फौजी ने कटोरी में चावल डालकर पौड़ियों की कहते सर मैं तो पता ही नहीं, सीढ़ी हाँ सीढ़ी पर बैठ कर खाए। साढ़े कैमरामैन सर ने दसिया सानू देखो। फौजी ने मैं लास्ट टाइम बोलूँगी, मेरी हिंदी वीक है। फौजी ने कटोरी में चावल डालकर सीढ़ियों पर बैठकर खाए। पांच बार बोलना है। वाओ मैं सीख गई हिंदी, ग्रेट। चलो जी कौन बोलेगा पहले? हाँ ठीक है। फौजी ने कटोरे में चावल डालकर सीढ़ी पर बैठकर चावल खाए। चावल दो बार नहीं बोलना, एक बार ही बोलना है बट आपने फास्ट बोलना है थोड़ा सा। फौजी ने कटोरे में चावल डाल के सीढ़ी पर बैठ के खाए। फौजी ने कटोरे में चावल बोलिए फौजी ने कटोरे में चावल डाल के सीढ़ी पर बैठ कर खाए। फौजी ने कटोरे में चावल डाल के सीढ़ी पर बैठ के खाए। तीन बार हो गया, एक बार और, एक बार तो बीच में भूल गए ना। हाँ फौजी ने कटोरे में चावल डाल के सीढ़ी पर बैठ के खाए। ठीक है बट बोला ठीक बट फास्ट नहीं बोला, थोड़ा हो जाता है अभी, अब समझा करिए। इंस्टेंट इंस्टेंट या इतना करना पड़ेगा। चलो मेरे को फिर भी इन्होंने ट्राई किया ना, इट्स गुड जी। एडिट नहीं करना ऐसे कुछ भी, एडिट नहीं होना मुझे रिहर्स करनी चाहिए उनसे कड़ी तब तक। एकदा तो फिर मैं बाहर ही चल जानी है, मैं बाहर चली जाऊँ बता दो मेरे को, इन दोनों में से कोई नहीं बोलेगा। फौजी ने कटोरी में चावल डाल के सीढ़ी पे बैठ के खाया। फौजी ने कटोरी में चावल डाल के सीढ़ी पे बैठ के खाया। फौजी ने कटोरी में चावल डाल के सीढ़ी पे बैठ के खाया। फौजी ने कटोरी पे चावल डाल के सीढ़ी पे बैठ के खाया। फौजी ने कटोरी में चावल डाल के सीढ़ी पे बैठ के खाया। सीखिए सीखिए कुछ सीखिए, बोलना चाहोगे कुछ? नहीं आई एम इंप्रेस्ड, नया टैलेंट पता चल गया इसका। क्या बात है सचिन, बिल्कुल सही बोला, बहुत अच्छा जी। आपकी बारी। वो बीमार है ऐसा पहले तो दस्या नहीं, बीमार है पहले तो बताया नहीं। फौजी ने कटोरी में चावल डालकर सीढ़ी में बैठ कर खाया। फौजी ने चावल नहीं कटोरी में चावल डालकर सीढ़ी पर बैठ के खाया। फौजी ने कटोरी में चावल डालकर सीढ़ी पर बैठ के खाया। फौजी ने कटोरी में चावल डालकर सीढ़ी पर बैठ के खाया। फौजी ने कटोरी में चावल डालकर सीढ़ी पर बैठ के खाया। जब लाइक इन्होंने अखा बंद की थी ना, जब वो नहीं होता था कि अंगूर खट्टे हैं है ना, वो वाली फीलिंग आई, नहीं चावल खट्टे हैं मेरे को नहीं खाने और सीढ़ी पे तो बैठना ही नहीं है मेरे को। जी मैं इनकी जानबूझ के खांस रही हूँ कि आप मेरे से पूछे ना, प्रॉब्लम है। अच्छा चलो ठीक है। फौजी ने कटोरे में चावल डाल के सीढ़ी पे बैठ के खाया। फौजी ने कटोरे में चावल डाल के सीढ़ी पे बैठ के खाया। फौजी ने कटोरे में चावल डाल के सीढ़ी पे बैठ के खाया। फौजी ने कटोरे में चावल डाल के सीढ़ी पे बैठ के खाया। फौजी ने कटोरे में चावल डाल के सीढ़ी पे बैठ के खाया। क्या बात है क्या बात है, कुछ नहीं कहना मेरे को। ये गलत चीज है यार, कोई बात नहीं है ना, दोबारा बोलना चाहोगे? नहीं इट इज व्हाट इट इज। अच्छा वो आता है आपको खड़क सिंह वाला आता है? ये हाँ ये सुना था, वो फना पिक्चर का है ना आई गेस, खड़क से। अरे वो तो चांद कटोरी चटोरी वाला था वो तो, कुछ ऐसे खड़क सिंह के खड़कने से खड़कते हैं खिड़कियाँ, खिड़कियों खड़कने से खड़कता है खड़क सिंह, आता है
या बहुत छोटे में याद था। अच्छा ठीक है, गाने सुनते हो? गाने इंग्लिश, मैंने इनसे बात ही नहीं करनी। मैं थोड़ा बाहर रहता हूँ इसलिए। कहाँ कहाँ बाहर कहाँ रहते हो? इंडोनेशिया रहते हैं हम लोग। अच्छा, इंडोनेशिया में माहौल थोड़ा अलग है कि नहीं? ऐसा ही है, वहाँ का माहौल बहुत ही शांत है। हाँ, कंपैरेटिवली टू इंडिया आप बोल सकते हैं बहुत अलग है। बहुत अलग है ना। ठीक है जी, चलो वैसे सब जगह अलग होता है। हिंदी तो सुनते हो गाने? हिंदी हाँ थोड़े थोड़े। तुसी ना, आई मीन आप लोगों ने कोई भी एक सॉन्ग उसके दो लाइनें सुनानी है। मैं नहीं कह रही पूरा सुनाना है, जस्ट दो लाइनें, आगे मैं अपने आप गा लूँगी, हिंदी हो चाहे पंजाबी हो। चलो ये इंग्लिश सुना देंगे, मैं इंग्लिश सुनूंगी। मैं गिव अप करता हूं, मैं गाना गाता नहीं, मैं सिर्फ सुनता हूं। माइक खराब हो जाएगा। नहीं होने दो, होने दो, होने दो, जितना मैं चीखती हूं उससे तो कम ही होगा। आप में से कोई सुनाएगा? अरे दो लाइनें सुनानी है आपने। अच्छा दो लाइनें सुनानी है, उसके बाद मैं वाइंड अप कर दूंगी, उसके बाद मैं वाइंड अप कर दूंगी। नहीं सुनाते, झूठ बोल रहे ये लोग। पीटो उसको, झूठ बोला तो पीटो, पीटो उसको, पीटो। चलो जी कोई गाल नहीं, बट आपने हमें बहुत लाइक एंटरटेन किया, थैंक यू सो मच एंड ऑल द वेरी बेस्ट फॉर योर फ्यूचर। थैंक यू सो मच जी, थैंक यू सो मच, थैंक यू, थैंक यू जी। उम्मीद कर दिया एक गल्ला बातें तुम्हें चंगी लगी होनी, इन्हों पंजाबी नहीं आँदी सी, हिंदी दे विच मैं गलबात की है, बट होप सो तुम्हें समझ आ गई होनी है, तो ये सवालों के जवाब भी तुम्हें मिल गए होने। टंग ट्विस्टर भी किस तरीके ना, वो भी सुनी लिया जी आप, तो अगली बार फिर हाजिर होवेंगे इस प्रोग्राम के नवे सवालों के नवे टंग ट्विस्टर के नाल। हूँ मैंने दो इजाजत, तुम जुड़े रहो जस पंजाबी के नाल। बाय बाय, टेक केयर।